आज हम टायर अपग्रेड कर रहे हैं और बहुत सारे ऑप्शन देखे मैंने। 18 में ये काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है सिस्टम। तो ये देखो ऑलमोस्ट घिसी चुका है। तो हम लगा रहे हैं ये मॉन्स्टर। दिस इज़ राल्को स्पीड ब्लास्टर 130। तो ये उससे मोटा है एग्जिस्टिंग C8 से। तो अब ये हम लगाएंगे इसमें, फिर देखेंगे लुक कैसी आती है गाड़ी की। अपना एग्जिस्टिंग टायर लोग कह रहे थे कि वाली वीडियो बनाओ टायर फाड़ने वाली, बट अभी उसमें लाइफ है 1-2 साल की ना, 1-2 साल कह रहा है, 1-2 हज़ार किलोमीटर की लाइफ है। उसके बाद देखेंगे बनाएंगे। तो ये घिस गया है। वो टायर ट्यूबलेस है, बट हम ट्यूब के साथ डालेंगे उसमें, क्योंकि ये स्पोक है। जब अलॉय डालेंगे तो वो डायरेक्ट डाल सकते हैं। तो ट्यूब तो इसमें एयर निकलेगी ना। हाँ, लो ट्यूब तो एकदम सही है, तो यही जाएगा इसमें। बनाने यार वैसे का क्या करे, लुक्स गुड। स्पीड ब्लास्टर है, साइज भी वही है 130, 70, 80। ये ट्यूबलेस है, टायर ट्यूबलेस है, बट क्योंकि ये हमने इसमें डाला है स्पोक में, तो हमें ट्यूब चाहिए होगी साथ में। विदाउट अलॉय वाली में आप ये डायरेक्ट फिट कर सकते हो। आई थिंक इट्स विल हेलो। हाँ हाँ 25-80। ओ नंदू साहब भैया बुला रहे, भैया कर देंगे। Yes. बना रहे हैं भैया। क्या नाम से आईडी लगता है? मेरा अभी GoPro लाया नहीं है यार, इसलिए फ़ोन से बना रहा हूँ। के साथ है यही है, ठीक है ठीक है। इसमें रील इधर है सारी। भाई लोंडे को फॉलो बैक तो दो हमारे। हम फॉलो बैक देंगे ना। ये आप ही हो भैया? हाँ ना पड़ोसी है। नहीं यानी साथ वाला भी होंगे ना, इसलिए मैं कह रहा भैया तेरे पर हंसी वाली वीडियो डाल देंगे। तीनों के तीनों एक ही है, जीती एक ही है। ये वाली कॉन्टिनेंटल GT है, ये वाली है देख, तीनों एक जैसी। अरे कहाँ चला गया? अरे यार काहे दे अभी काम करते थे। बाहर आ जाएगा। या ओए बैठ बताया था मैंने तेरे को पहले ही। कहाँ से ला रहे भाई?
एक के साथ एक फ्री दे रहा है ये। टायर तो उससे तो मोटा हो गया शायद ये। अगर आप थोड़े चौड़े रिम में लगाओगे तो थोड़ा और मोटा आ जाएगा ये बाहर। रिम पतला है तो थोड़ा वो ऐसे रहता है, बट देन इट लुक्स गुड। डिस्क पर परफेक्ट कर दी। भाई डिस्क ब्लू ढंग से लगाना। मैं सब चीज परफेक्ट करके दूंगा। यार पहली बार नहीं आता, हवा साकी जिंदा खोल लगे वीडियो भी हम पे पड़ी हुई है। और क्या फिर मैं अपनी कावासाकी लेके आऊँगा ये। लेके आ जाना। टायर जूता खोल लगे। उसका नंबर है 200 नंबर टायर मिल जाएगा। हाँ मिल जाएगा उसमें, लेकिन ऑर्डर करना पड़ेगा आपको। स्टॉक नहीं है, मिल जाता है लेकिन वारंटी नहीं है। सही है। या अभी इसका ना जैसे थोड़ा हल्का बन रहा है, हिलाओगे ना उसके बाद सेट हो जाएगा। बिल 3000, तो 3000 की रेंज में मैंने बहुत सारे ऑप्शन चेक किए एंड आई थिंक दिस इज़ अ वेरी गुड ऑप्शन, लुक्स गुड एंड भी आ ही रहा है। बताओ ये कैसी है? तो ये पुराना वाला है और ये वाला नया वाला है, तो ये है डिफरेंस। हो गया।